العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والإسناد في القرآن، فالإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء، وإذا لزم الإسناد فانظر عمن تأخذ، إن كان عن ماهر ثقة فقد فزت بمرادك، وإلا فكنت مضيعا عمرك ومفوتا مطلبك هذا. جی، گزشتہ ہمارا سبق چل رہا تھا کہ فن تجوید نام ہے قرآن کریم کے حروف کو، جس طریقے سے وہ نازل کیا گیا ہے اس طریقے سے ادا کرنا، اور اسی طریقے سے رسم الخط نام ہے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مصحف کی اتباع کا. اب آگے صاحب کتاب علیہ الرحمہ والاسناد فی القرآن سے بیان کر رہے ہیں کہ قرآن کریم میں سند بیانی ضروری ہے. پہلے آپ ترجمہ دیکھیں، والاسناد فی القرآن، اور سند بیان کرنا قرآن کریم میں. فل اسناد من الدین، چونکہ سند بیانی یہ دین کا ایک جز ہے، حصہ ہے. ولولا الاسناد، اور اگر سند بیانی نہ ہوتی، لقال من شاء ما شاء، تو جس کا جو جی چاہتا وہ کہہ دیتا. لقال، تو وہ کہتا، لقال من شاء، تو جو چاہتا، جو کچھ چاہتا وہ کہہ دیتا، تو جو شخص جو چاہتا وہ کہہ دیتا. وَإِذَا لَزِمَ الْإِسْنَادِ، اور جب سند بیانی لازم اور ضروری ہو گئی، فَانْظُرْ عَمَّنْ تَأْخُذْ، تو آپ دیکھ لو کہ آپ اس علم کو کس سے حاصل کر رہے ہیں. ان کان عن ماہر ثقۃ، اگر یہ علم آپ ماہر اور ثقہ سے حاصل کر رہے ہیں، فقد فزت بمرادک، تو آپ اپنے مقصد میں، اپنی مراد میں کامیاب ہیں. وإلا فکنت مضیعا عمرک، اور اگر بات ایسی نہیں ہے تو آپ اپنی عمر کو ضائع کرنے والے اور اپنے مطلب کو فوت کرنے والے ہیں. ہذا، اس کو سیو کر لیجئے. جی، اسناد یہاں پر حمزہ کے کسرے کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اسناد، تو اس صورت میں اسناد یہ مصدر ہو جائے گا، اور مطلب اور معنی یہ ہوگا کہ سند بیانی. اور اگر اس کو اسناد پڑھیں حمزہ کے فتحے کے ساتھ، تو یہ جو ہے جمع ہو جائے گی سند کی، تو دونوں پڑھ سکتے ہیں. اگر اسناد پڑھیں گے مصدر، تو ترجمہ یہ ہوگا اور سند بیانی ضروری ہے قرآن میں، اور اگر اسناد پڑھتے ہیں تو یہ مطلب ہوگا، یہ ترجمہ ہوگا کہ اور سندیں ضروری ہے قرآن کریم میں. پھر آگے کہا کہ سند بیانی یہ دین کا ایک حصہ اور جز ہے، اور کہا کہ ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء، اگر یہ سند بیانی نہ ہوتی تو جو شخص جو چاہتا وہ کہہ دیتا. تو اب یہ سند بیانی یہ قرآن کریم میں ضروری ہے، اس لیے کہ ما قبل کی جو عبارتیں آپ نے دیکھی کہ ولما کانت تجوید ادا ان کا ادا الرسول و وجوہ الادائی عنہ الینا منقول، یعنی یہ تجوید جو نام ہے قرآن کریم کے حروف کو،
जिस तरीके से वो नाजिल किया गया है उसके मुताबिक अदा करना, उनको पढ़ना, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से उसको पढ़ा है उस तरीके से उसको पढ़ना, और अदायगी के जो तरीक़े हैं वो हम तक जो है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से नक़ल होते चले आए। पता चला कि ये इल्म तजवीद नक्काली का नाम है कि जिस तरीके से अपने माहिर उस्ताद शेख से पढ़े, उनकी अदायगियों को महफूज करे, और फिर तन्हाई में और इसी तरीके से अलग से मश्क करे और बार बार मश्क करे, यहाँ तक कि आपकी ज़ुबान उन हरूफ को कमा हक़हु अदा करने की आदि बन जाए। तो कह रहे हैं कि क़ुरान तजवीद नाम है नक्काली का, और जाहिर सी बात है कि जब आप इस इल्म को दूसरों में मुंतकिल करेंगे, आप अपने उस्ताद की नक़ल करेंगे, तो आपके सामने जो तलबा होंगे वो आपकी जो है नक़ल को महफूज रखेंगे और आपकी नक्काली करेंगे और आपकी अदायगी के जो तरीक़े हैं उसको महफूज रखेंगे। तो कह रहे हैं कि सनद बयानी क़ुरान में ज़रूरी है कि आपने ये इल्म किससे हासिल किया, फिर आपने जिनसे हासिल किया आपके उस्ताद हैं, आपके उस्ताद ने किनसे हासिल किया, फिर उन्होंने किनसे, फिर उन्होंने किनसे, फिर उन्होंने किनसे हासिल किया। तो गोया के सनद बयानी या सनदें ये दीन का एक हिस्सा है। वलौलल इस्नाद लकाल मन शाअ मा शाअ, ये दरअसल में वलौलल इस्नाद लकाल मन शाअ मा शाअ, ये हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह का मकौला है कि आपने कहा है कि अगर ये सनद बयानी ना होती तो जो आदमी जिसके दिल में जो आता वो कह देता, इसलिए कि उसको कोई लगाम नहीं रहती, उसको कोई पूछने वाला नहीं होता कि ये ख़बर आपको कहाँ से मौसूल हुई, ये इल्म आपने कहाँ से सीखा, ये हदीस आपको कहाँ से मिली। तो जैसे कि आप उसको एक मिसाल से यूँ समझिए कि जैसे जामिया इस्लामिया इशातुल उलूम अक्कलकुआ में सालाना जलसे की तारीख का और तातीलात का ऐलान हुआ। अब तलबा एक दूसरे को कह रहे हैं कि भाई फ़लानी तारीख को सालाना जलसा है, फ़लानी तारीख को सालाना तातीलात होगी। अब आपने पूछा कि भाई आपको किसने कहा, तो कहा कि वहाँ दो तीन तलबा जहाँ पानी पी रहे थे वहाँ ऐसी बात चल रही थी। तो जाहिर सी बात है कि इस बात का कोई एतबार नहीं है, तलबा में यूँ ही चल पड़ी है, इसकी कोई सनद नहीं है। लेकिन अगर यही ऐलान हज़रत रईसुल जामिया दामत बरकातुम असर की नमाज़ के बाद तलबा में नसीहत करते हैं उस दौरान अगर कर दे कि भई इस तारीख़ को जो है सालाना तातीलात हो रही है और इस तारीख़ को सालाना जलसा होने जा रहा है, तो फिर अगर आपसे पूछे और आप इस ख़बर को फैलाए कि आपको किसने कहा, तो आप ये कहे कि बड़े हज़रत ने असर के बाद जो है मस्जिद मेमनी में फ़रमाया है, तो जाहिर सी बात है कि ये जो बात है ये मुस्तनद हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि जिनके हवाले से आपने ये बात नकल की है ये बात बिल्कुल जो है क्या है मुसल्लम है, सही है, मुसद्दक है, इसलिए कि ये बात बड़े हज़रत ने कही है और बड़े हज़रत ने कहा है तो बिल्कुल सही फरमाया है। तो इस तरीके से जो है अगर आपसे पूछे कि आपको ये ख़बर किसने दी, तो ख़बर देने वाला कौन है उसके एतबार से पता चलेगा। तो गोया के सनदें और सनद बयानी ये क़ुरान में ज़रूरी है। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सनदें अगर ना होती तो जिसके दिल में जो आता वो कह देता। तो ये सनद बयानी क्या है, इस उम्मत का खासा और इम्तियाज़ है। दिगर उम्मतों में इससे पहले ये सनद बयानी वगैरह नहीं थी, इसी वजह से उनमें बहुत सारी जो दीन की और मज़हब की बातें थी वो बहुत ही जो है मिक्स हो गई है या दीन ही बाकी नहीं रहा है। तो गोया के सनद ये ज़रूरी है। और सनद की तारीफ़ क्या है, अल्लामा कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते अत्तरीकुल मूसिलतु इलल कुरान, सनद जो है वो तरीक़ा है जो कुरान तक पहुँचाने वाला होता है। और इसी तरीके हज़रत यहया इब्ने मुईन से पूछा गया, उनसे नकल है
वो कहते हैं कि अल इस्नादुल आली या अल इस्नादुल आली क़ुर्बतुन इलल्लाही व इला रसूलिही, अल इस्नादुल आली क़ुर्बतुन इलल्लाही व इला रसूलिही, के आली सनदें ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब होने का एक वास्ता और एक ज़रिया है। और फिर जो है हज़रत यहया इब्ने मुईन से उनके मरज़े वफ़ात में पूछा गया कि आपकी जो है तमन्ना और ख्वाहिश क्या है, तो उन्होंने क्या कहा कि बैतन खालिया व असनादन आलिया, कि मेरा घर बिल्कुल खाली हो, कोई साजो सामान न हो, ज़रूरत की अशिया भी न हो, वो चलेगा, लेकिन मेरी सनदें कैसी होनी चाहिए, आली होनी चाहिए, मेरी सनदें आली होना चाहिए। इसीलिए तो जो है उलमा ने लिखा है कि सनद आली होने का मतलब ये होगा कि जो सनदें हैं और जो दरमियान में वास्ते हैं, अब जिस सनद में जितने वास्ते कम होंगे उतने ही जो है वो सनद क्या होगी, आली होगी। इसीलिए मुहद्दिसीन में और इसी तरीके से उलमा में ये वाक़ियात बकसरत मिलते हैं कि अगर एक तालिबे इल्म ने जो है अपनी जो है हदीस किसी से हासिल की है और उनको पता चला कि ये हदीस वहाँ पर भी मिल रही है और उनकी सनद इससे आली है और उसमें एक वास्ता या दो वास्ते कम है, तो वो बड़ा लंबा सफ़र उसके लिए फरमाते थे कि ताकि जो है सनदों में वास्ते कम हो जाए, और सनदों में वास्ते कम रहेंगे तो ये सनद क्या हो जाएगी, आली हो जाएगी जी। और इसी तरीके से हज़रत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अल इस्नाद या अल असनाद सिलाहुल मोमिन, के सनदें जो है ये मोमिन का हथियार है। फ़ैज़ा लम यकुन माहु सिलाहुन फ़बिअय्यि शैइन युक़ातिल, के जब मोमिन के पास जो है मैदान जंग में जो है हथियार न हो तो वो ज़ाहिर सी बात है कि किस चीज़ से वो क्या करेगा, किताल करेगा, जंग करेगा, बिल्कुल खाली रहेगा। जब बिल्कुल खाली रहेगा, सामने वाले दुश्मन के पास हथियार होगा तो वो गालिब आ जाएगा, आप मग़लूब हो जाएंगे। तो गोया के सनद की इतनी जो है अहमियत है दीन में, इसीलिए कहा कि अल इस्नाद मिन दीन, के सनद बयानी जो है ये दीन का क्या है, एक हिस्सा है, एक जुज़ है। फिर आगे फरमाया कि वह इज़ा लज़ीमल इस्नाद, जब सनदें जो है ज़रूरी है, सनद बयानी ज़रूरी है, फंदुर अमन ताखुद, तो आप देख लो कि आप जो है ये इल्म किससे हासिल कर रहे हैं। इसलिए कि जब आप कहीं पर भी पढ़ाने जाएंगे या पढ़ेंगे तो आपको पूछा जाएगा आपने ये इल्म किससे हासिल किया, या ये जो है क़िरात आपने किससे हासिल की, ये जो है मश्क आपने कहाँ सीखी। तो आप अगर ये कहेंगे कि फ़लाँ फ़लाँ से सीखी और वो माहिर और सिका है, तो ज़ाहिर सी बात है कि आप अपने मतलब में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए कि आपके उस्ताद मोहतरम कवीयुल हाफ़िज़ा है, और इसी तरीके से उनकी सनद भी मुस्तनद है कि उन्होंने अपने जो असातिदा हैं वो बिल्कुल मुस्तनद उलमा से, मुस्तनद कुर्रा से इस इल्म को हासिल किया है। तो उस सूरत में ज़ाहिर सी बात है कि आप जो किराअत और अदायगी के तरीक़े अपने उस्ताद से हासिल कर रहे हैं वो अदायगी के तरीक़े बिल्कुल मुस्तनद होंगे, इसलिए कि आपके उस्ताद मुस्तनद हैं, लिहाजा आप भी मुस्तनद हैं। तो इस तरीके से ये सिलसिला चलेगा। तो अगर जो है आप भी देखिए कि आप जो है ये इल्म किससे हासिल कर रहे हैं। अगर ऐसे ही जो है किसी भी आदमी से कहीं भी जो है आपने इस इल्म को हासिल कर लिया है और आपको इल्म ही नहीं, पता ही नहीं है कि ये गलत अदा है और ये तरीक़ा सही नहीं है, बल्कि ये जो है क़िरात और ये तिलावत और ये मश्क जो है नुज़ूल क़ुरान के बिल्कुल बरक्स है, कवायद और उसूल तजवीद के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, तो ज़ाहिर सी बात है कि ऐसे जो है अदायगी के तरीक़े जब आप जो है हासिल करेंगे तो आप भी गलत पढ़ेंगे। लिहाजा इस इल्म को हासिल करने से पहले किसी जो है मुस्तनद कारी और माहिर का इंतखाब करें, और इसी तरीके से ऐसे जो है उस्ताद का इंतखाब करें कि जो अपनी इल्म के एतबार से, इसी तरीके से जो है मश्क के एतबार से वो उस इल्म की गहराई में पहुंचा हुआ हो और उसके पास अदायगी के तरीक़े कमा हक़ हो महफूज हों।
तो अगर आपने ये इल्म माहिर और सिका से अगर हासिल किया है तो आप अपने मुराद और मकसद में क्या हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। इसलिए कि आपने जो इल्म अपने उस्ताद से हासिल किया है वो मज़बूत है, वो मुस्तनद है, क्योंकि आपके उस्ताद मज़बूत वो माहिर हैं, अपने फ़न में अपने इल्म में उसकी गहराई और गहराई में डूबे हुए हैं। तो जाहिर सी बात है कि व इल्ला कुंत मुदय्यअन उम्रका, और अगर आपके उस्ताद माहिर नहीं है तो गोया कि आप जो है अपनी उम्र को ज़ाय करने वाले, वक्त ज़ाय कर रहे हैं। बेहतर ये है कि जो है इस तरीके से जो है गलत इल्म हासिल करेंगे तो आप अपनी उम्र ज़ाय कर रहे हैं, अपना वक्त ज़ाय कर रहे हैं और आप अपने मतलब को फौत कर रहे हैं। हादा इसको सेव कर लीजिए। उसके बाद आगे फरमाया कि وَقَدِ اتَّفَقَتِ الْأَئِمَّةُ عَلَىٰ أَنَّ مَنْ صَلَّى صَلَاةً وَقَرَأَ فِيهَا الْقِرَاءَةَ الْمُتَوَاتِرَةَ وِفَاقًا مِنَ الْقُرَّاءِ الْعَشَرَةِ جَازَتْ صَلَاتُهُ بِلَا خِلَافٍ بِخِلَافِ غَيْرِهَا فَلْيَكُنْ مَطْمَحُ نَظْرِكَ قِرَاءَتَهُمُ الْمُتَوَاتِرَةَ كَيْ تَصِحَّ صَلَاتُكَ وِفَاقًا۔ अब क्या कह रहे हैं कि وَقَدِ اتَّفَقَتِ الْأَئِمَّةُ, और तहकीक के अइमे इक़रात ने जो है इत्तेफाक किया इस बात पर कि जिसने जो है नमाज़ पढ़ी और उसमें उसने जो है क़िरात मुतवातिरा को पढ़ा। कौन सी क़िरात मुतवातिरा? तो कह रहे हैं कि वो क़िरात मुतवातिरा जो क़ुर्राए अशरा की मुत्तफ़क़ा है, जाज़त सलातुहू, तो उसकी नमाज जो है जायज़ हो जाएगी, बिला खिलाफिन, बग़ैर किसी इख्तिलाफ़ के, बेखिलाफ़ गैरिया, बर खिलाफ़ उन क़िरात के अलावा। फल यकुन मतमहु नज़रिका, बस जब बात ऐसी ही है तो तुम्हारा मतमह नज़र उन क़ुर्राए अशरा की क़िरात मुतवातिरा होना चाहिए ताकि तुम्हारी नमाज मुत्तफ़क़ा तौर पर हो जाए। अब यहाँ पर एक बड़ा मसला है कि क़िरात में बाज़ लोगों ने कहा है कि जो है उसमें दो किस्में ही की है कि क़िरात की अवलन दो किस्में हैं, क़िरात मुतवातिरा, फिर क़िरात मुतवातिरा की जो है अवलन क़िरात की दो किस्में हैं, क़िरात मुतवातिरा, क़िरात गैर मुतवातिरा, फिर मुतवातिरा की दो किस्में हैं, मुतवातिरा मुत्तफ़क़ा, मुतवातिरा गैर मुत्तफ़क़ा। लेकिन यहाँ जो आप इबारत देख रहे हैं उसमें यह है कि वक़रा फ़ीहल क़िराअतल मुतवातिरता विफ़ाक़म मिनल क़ुर्राइल अशरती, और बाज़ किताबों में जो है विफ़ाक़म मिनल क़ुर्राइस सबाती है, लेकिन बाद में उसकी इसलाह कर ली गई, मिनल क़ुर्राइल अशरती कर दिया गया, और यही सही है। इसलिए कि क़िराअत जो अशरा है यानी एक से लेकर दस अइम्मा की, और वो दस अइम्मा कौन कौन है आगे उसकी तफसील आगे जो है आ रही है। तो कह रहे हैं कि अइम्मा ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि जिसने नमाज़ पढ़ी और उसमें क़ुर्राए अशरा की क़िरात मुतवातिरा को पढ़ा तो उसकी नमाज जायज़ हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि क़िरात जो है अशरा ये ऐसी क़िरात है कि इसके जो है तवातुर पर सबका क्या है, इत्तेफाक है, इसमें किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है, और जब आप नमाज में पढ़ेंगे तो आपकी नमाज क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। कैसे सही होगी? बग़ैर किसी इख्तलाफ के। क्यों? इसलिए कि क़िरात अशरा मुतवातिरा है और मुत्तफ़क़ा है। और अगर ऐसी बात है तो आप जो है ये क़िरात मुतवातिरा अशरा को ही पढ़िए ताकि आपकी नमाज सब के नज़दीक हो जाए। इसके अलावा जो है बेखिलाफ़ गैरिहा से मुराद जो है क़िरात मावराए अशरा, यानी दस के अलावा जो ग्यारह बारह तेरह जिनके तवातुर में इख्तलाफ है और उनमें जो है तवातुर में जो है अक़वाल हैं, तो जाहिर सी बात है कि उन क़िरात को नमाज में नहीं पढ़ना चाहिए और उनसे जो है नमाज होती भी नहीं। इसलिए कि मा वराए अशरा जितनी भी क़िरातें हैं वो सब क्या है, शाज़ा हैं, और उनके गैर क़ुरान होने पर सबका इत्तेफ़ाक़ है, लिहाजा उनको नहीं पढ़ना चाहिए, और अगर कोई पढ़ेगा तो नमाज नहीं होगी। लिहाजा जो है आप नमाज जब भी पढ़ें तो क़िरात मुतवातिरा मुत्तफ़क़ा पढ़ें जो कि क़ुर्राए अशरा की है, ताकि आपकी बिला इत्तेफ़ाक़ नमाज हो जाए। अगर इख्तलाफ़ वाली क़िरात पढ़ेंगे तो नमाज नहीं होगी, इख्तलाफी मसाइल पैदा होंगे। लिहाजा आपका मतमह नज़र उन क़ुर्राए अशरा की क़िरात मुतवातिरा होना चाहिए ताकि मुत्तफ़क़ा तौर पर आपकी नमाज हो जाए। इसलिए कि नमाज का मसला है, इख्तलाफ
فی مسئلہ اس میں پیدا نہیں ہونا چاہیے. اب وہ قرائے سبعہ کون کون ہیں, اب آگے جو ہے اس کی پوری تفصیل آ رہی ہے انشاءاللہ. اگلا سبق ہمارا وہاں سے شروع ہوگا. یہ آج کا سبق ہمارا یہیں پر ہم ختم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.